हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हो कि फ्लाइट मोड नहीं तो एरोप्लेन मोड क्या होता है? नहीं ना? तो आप आज इस वीडियो में देखोगे कि फ्लाइट मोड और एरोप्लेन मोड होता क्या है। तो दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल अमन कुमार सर टेक्नोलॉजी में। चलो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एरोप्लेन मोड का मतलब होता है कि मोबाइल को पूरा रिफ्रेश कर देना। अगर आपका कभी भी नेटवर्क डाउन आ रहा हो या स्लो चल रहा, तो एक बार आप थोड़ी देर के लिए अपने एरोप्लेन मोड नहीं तो फ्लाइट मोड को ऑन करना, उसके बाद ऑफ कर देना। दोस्तों, ये एक तरह से पूरे मोबाइल को रिफ्रेश कर देता है। और दोस्तों, ये आप जानते हो कि आपने तो सुना ही होगा कि एरोप्लेन में कोई नेटवर्क काम नहीं करते। और दोस्तों, आप फ्लाइट मोड ऑन करके भी नेट चला सकते हो। कैसे शौक हुआ ना दोस्तों? मैं भी शौक हुआ था, पर कोई बात नहीं दोस्तों, ये थी आज की फ्लाइट मोड और एरोप्लेन की मोड की जानकारी। अगर दोस्तों आप कभी किसी जल्दबाजी में हो तो एक बार अपना और आपका मोबाइल भी चार्ज ना हो तो एयरप्लेन मोड नहीं तो फ्लाइट मोड ऑन कर देना। उसके बाद देखना दोस्तों, इतनी जल्दी आपका मोबाइल चार्ज होगा ना, आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो दोस्तों, आज की हमारी थी यही वीडियो। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। दोस्तों, सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो दोस्तों, मिलते हैं दूसरी वीडियो में। तब तक